परवर्ती खबर को अनेक समय रे अनेक जटिल परिस्थिति रे मध्य भारत में उत्पादन होउथिबा किछि औषध अन्य देश को रप्तानी करा जाए एवं से माने मध्य डिमांड करंती भारत में निर्मित होउथिबा केतेक मेडिसिन किंतु एथर एमिति किछि घटना घटिछि जाकि भारत रे तयारी होउथिबा कफ सिरप पी आफ्रिकीय देश गाम्बिया रे 66 जन शिशुंकर मृत्यु होइछि। यहाँ को लेकिन वर्तमान विश्व स्वास्थ्य संगठन मध्य गोटे सतर्क सूचना जारी करिसंती एवं यहाँ सहित ए घटना को अति गुरुतर सह नेबा सह ड्रग्स स्क्वाड टीम मध्य गठन करा जिवो। सेंट्रल ड्रग्स स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन को तदंत निर्देश देइछंती केंद्र सरकार। भारतीय ड्रग्स कंपनी द्वारा निर्मित ठंडा एवं कास सिरप सेवन परे गांबिबारे किछि शिशु गुरुतर हेबा सहित 66 जनकर मृत्यु होइछि। तेबे विश्व स्वास्थ्य संगठन अनुसार हरियाणा भित्तिक हरियाणा फार्म कंपनी मॉडर्न फार्मास्यूटिक्स द्वारा प्रस्तुत 4 कफ सिरप आफ्रिका गांबिया को रप्तानी करा जायछि। तदंत सरिबा पर्यंत यहा उपरे रोक लगा जिबार आवश्यकता रहिछि। अधिक सूचना आलोचना पाई सीधासलख जीवा आम प्रतिनिधि राजेश सामंतराय अछंती। राजेश आमे कोविड समय भी देखुतिलु भारतीय कोविड टीका पई अनेक देशर डिमांड थिला अनेक समय अनेक मेडिसिन पई डिमांड थाई किंतु वर्तमान जो स्थिति देखिबा को मिलला भारत रे निर्मित होइतबा कफ सिरप पई आफ्रिकीय गांबिया देश रे 66 जन निरीह शिशुंकर जीवन जाईछि। या परे भारतीय मेडिसिन उपरे लोकंकर विश्वास आसीबो तो अन्यपटे विश्व स्वास्थ्य संगठन भी सतर्क कराइछे नै। देखु से बाबद तो एक्सपर्ट हेल्थ एक्सपर्ट माने अधिक कहि परिबे किंतु ओडिशा परिप्रेक्षी में कहबी जे हरियाणा रु जहाँ जाइछि सेटा ओडिशा सहित कौन प्रकार लिंक नहीं किंतु भारत रे होची विश्वर सर्वाधिक मात्रा रे मेडिसिन मैन्युफैक्चरिंग हुए एवं वैक्सीन मध्य मैन्युफैक्चरिंग हुए। ओडिशा भारत होची सारा विश्व रे 1 नंबर स्थान अधिकार करिछि। तेणु जितेबाला हरियाणा रु एभली गोटे मेडिसिन टे जाइछि एवं गांबिया रे ताकू खाइकी 66 जन शिशुकर मृत्यु होइछि जाकू नै कि हु उद्वेगजनक प्रकाश करछि। तेणु भारत सरकार स्वास्थ्य मंत्रालय से बाबद आभिमुख्य ग्रहण करिबो एवं ए बाबद रे मध्य उत्तर रखिबा कथा। ता सहित जे अछंती राष्ट्रदूत साउथ अफ्रिका रे भारत तरफ से ए बाबद रे उत्तर रखिया कथा एवं ए नै मध्य भारत सरकार स्वास्थ्य गोटे गुरुत्वपूर्ण कथा हेउछि वर्तमान गांबिया रे जो 66 शिशुंकर मृत्यु होइछि ता सहित सिना ओडिसा रो कोनोसी लिंक नै किंतु ओडिसा रे बारंबार नकली औषध नकली कफ सिरप जब्त करा जाइछि। ए तो अनेक राज्य को रप्तानी करा जाइथिबो राज्य बाहर को भी रप्तानी करा जाइथिबो ये नै कि गुरुतर पदक्षेप नेबार आवश्यकता रहिछि वर्तमान। नहीं देखु हु कहीं उद्वेग प्रकाश कला एठी आम ओडिशा रे जो टेलमा 40 डुप्लिकेट बाहर सेटा ओडिशा रे मैन्युफैक्चरिंग हेनी सेटा बिहार रे मैन्युफैक्चरिंग हेतिला। ओडिशा रो व्यवसायी माने बिहार रु आमदानी करथिले। एटा होची इंटर स्टेट गोटे प्रकार इंपोर्ट थिला बा जोची व्यवसाय थिला किंतु एटी भारत रु जेतु अन्य देश को जाईची एटा होची गोटे अंतरराष्ट्रीय होची व्यवसाय। तेणु एतरे हु पदक्षेप कला। तेणु ओडिशा रे टेलमा 40 डुप्लिकेट बाहरला कफ सिरप डुप्लिकेट बाहरला ताकू लेकि हु कोनोसी उद्वेग प्रकाश करि परिबा नै। एठी ओडिशा सरकार हुंतु किंबा स्थानीय जो राज्य रे मैन्युफैक्चरिंग होउची से सरकार हुंतु एवं भारत सरकार स्वास्थ्य मंत्रालय उद्वेग प्रकाश करिवो। तेणु एटा जो जेहेतु एटा इंटर कंट्री हे गेला बा अंतर राष्ट्रीय गोटे स्वास्थ्य जनित औषध कारबार हैला तेणु हु उद्वेग प्रकाश करिवो एवं ता सहित भारत स्वास्थ्य मंत्रालय मध्ये ए बाबद उत्तर रखिया दरकार। किंतु आम ओडिशा रे जा धरा पड़छि ओडिशा रे कोनोसी जगह मैन्युफैक्चरिंग हेनी ओडिशा अन्य राज्य रु आनिछि। तेणु सेठी मध्य उभय राज्यर जो स्वास्थ्य विभाग अच्छी भितर कोऑर्डिनेशन रखिकी से व्यक्ति को अरेस्ट करने दरकार कंपनी को बंद करने दरकार। किंतु साउथ अफ्रिका घटना रे भारत सरकार कौन पदक्षेप नेबे हु कौन कहब से बाबद में मतामत दबाटा संपूर्ण मूर्खामी हम निश्चित भाव से बाबद संपूर्ण मूर्खामी हम किंतु जो सेंट्रल ड्रग्स स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन को मध्य निर्देश दिया जाइछि ए घटनार तदंत करबा पई। तेणु केबे आरंभ हेबो ए कमिटी गठन एवं तदंत केमिठो आरंभ हेबो
देखो एटा तो जेहेतु सेंट्रल को ऑर्डर दिया जाइछि हु देइछि केबे हम सेटा वर्तमान मो पक्ष अंतत कहवा कष्टकर हम कारण हु ऑर्डर देइछि भारत सरकार जो आमर जो रही डीजीसी तांकु ऑर्डर देइछन्ति तेणु केबे कमिटी फॉर्मेशन हम केते जणिया कमिटी फॉर्मेशन हम केते दिन भितर रिपोर्ट जीव से बाबद रे भारत सरकार स्वास्थ्य मंत्रालय सहित जोगाजोग करबा पड़िबो एवं से बाबद रे जायकि स्पष्ट तथ्य मिल पारिबो। निश्चित भाव फेर भी आपण पाखक जगन्नाथ हम प्रतिनिधि अच्छा जगन्नाथ कटक रे अनेक टाइम रे नकली औषध जबत करा जाउछि एवं जेमती टेलमा फटी बिहार तैयारी करा जाउतला और अणा जाइतला कटक हमर प्रतिनिधि राजेश कहउतले सेमती अनेक मेडिसिन मध्ये बाहर राज्य रे तैयारी हेले भी कटक रे ही जबत करा जाउछि तबे कटक रो जो अधिक परिमाण रे नकली औषध जबत करा जाउछि बा नकली औषध मिलुछि ता उपरे वर्तमान कोनोसी कार्यानुष्ठान निया जिवो कि नाही जेमती भविष्यत रे गांबीबा भली स्थिति ओडिसा रे न पूजे भाव आफ्रिका गोटे गरीब देश गांबिया रोचे जो आपणकर जो इंडियन मेड जो कफ सिरप रही मेडन फार्मार जो बड़ी परिस्थिति सृष्टि है 60 ऊर्ध पिला मरले मृत्यु होगा सहित आहरी अनेक असुस्थ अच्छा तार बहुत गोटे साइड इफेक्ट आसटा है कौटी ना कौटी गोटे भय संचार हो जाए कारण समस्त मन में जो कफ सिरप खाऊँ बर्तमान आज भी आम देखा पाई बहुत पिला बर्तमान ओरीड अच्छे पिला बापा माँ मैंने जो पेडियाट्रिक कफ सिरप प्रिफर कर पिला कारण देखा गले ये जिनटा निहाती भाव में बर्तमान गोटे चिंताजनक विषय पलटि सारा विश्व कारण गांबिया अवश्य से मेडन फार्मार जो जाइला केवल गांबिया को जाइला अलगा को जाए कि तथा बर्तमान आप जो प्रसंग कहते जो नकली मेडिसिन निहाती भाव नकली मेडिसिन जो भाई भाव में आम कटक होता टेलमाफोटी हो बीपी संबंधी जो मेडिसिन होता निश्चित भाव गोटे गोटे बड़ चिंताजनक विषय बर्तमान ड्रग कंट्रोल जो रही ड्रग कंट्रोल विभाग तरफ विभिन्न प्रकार जांच कर बर्तमान सुधा एपर्यंत जहाँ सद्य सूचना अनुसार जो मैंने तार जो मास्टर माइंड बर्तमान पुलिस कब्जा अच्छा आउ जो मैंने अच्छा सहित से खोजाखोजी चलती ता भितर बर्तमान कौटी ना कौटी ये जो कफ सिरप जो खबर गोटे दुखदायक खबर आहा गोटे बड़ चिंताजनक विषय ये तो थिला हम राज्यर केमती कौन नकली मेडिसिन प्रस्तुति सहित राज्य को अणा जिबा एवं राज्य बाहर राज्य को रप्तानी करा जिबा संपर्क में आम आलोचना करूँ किंतु सबठारु गुरुत्वपूर्ण कथा होछि आज जो प्रसंग रही जो एक घटना रही भारतीय कफ सिरप द्वारा गांबिबारे 66 जन शिशुंकर मृत्यु होइछि ए मेडिसिन रप्तानी पाई रोक लगा जाऊ तुरंत नहले आगु को आउरी स्थिति गंभीर होई पारे। धन्यवाद समस्त सूचना आलोचना पाई राजेश एवं जगन्नाथ। खबर सह अपडेट रहिबा पाई जी ओडिशा न्यूज को सब्सक्राइब करंतु।